ढीली खांसी या तर खांसी, इसमें अगर किसी पेशेंट को गले में घड़-घड़ की आवाज़ सुनाई दे, गले से कफ भरा हुआ हो, तो उसमें आप एंटीम-टॉड 30 या 200 पोटेंसी में ले सकते हैं। उसके बाद हमारे छाती में, चेस्ट में अगर लगे कि कफ जमा हुआ है और आसानी से ना निकले, खाँसते हुए भी ना निकले और खाँसते-खाँसते गले में दर्द हो जाए, तो इसमें आप इपिकफ 30 या 200 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।